हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक। तो फ्रेंड्स, अभी का वीडियो है नॉट क्लेवर, हाउ जयशंकर रबिश्ड इंडिया जॉइनिंग यूएस और चाइना लेड एक्सिस इन इमर्जिंग वर्ल्ड ऑर्डर। ये तो वीडियो देख के पता चलेगा। तो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले, अगर आप चैनल पर नए हो और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जल्दी से पहले सब्सक्राइब के बटन और बेल आइकन को क्लिक कर लो, ताकि आपको हमारे सारे न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल जाए जैसे हम अपलोड करें। अगर आपको वीडियो पसंद आता है, प्लीज लाइक एंड शेयर। चलिए शुरू करते हैं। A lot of the noises I've been hearing both in the United States and here in Europe is on a similar train, that you have a problem with China on the border. It's been going on for decades now. It is getting worse. What position does that leave you in when it comes to seeking support if further incursions are done, further skirmishes happen at the border or within support? The border, to kind of echo what's happening in Ukraine in terms of sovereignty issues that are being raised? Sorry, do you mind if I interrupt you? No, please do. But I want to come back to a question. The crux of the question, which I asked a few people in the political circles, in the financial circles, what's your big question? And one of the foremost geopolitical strategists on Wall Street sent me this question for you. Mm-hmm. And the question is simple: if and when the choice comes down to it, not today, not tomorrow, but in the future, and she strongly believes it will, for India, will it become, in terms of support, the US or China? And that will be kind of a defining moment that comes out of the situation that we face with Russia right now. Yeah. Look, number one, why I wanted to interrupt you in a way. I mean, I'm partly reacting to the previous observation. Support. You know, somewhere Europe has to grow out of the mindset that Europe's problems are the world's problems. But the world's problems are not Europe's problems. Ah. That it's, if it is you, it's yours. If it is me, it's ours. Everyone's. I think that's something, and I see, you know, reflections of that. Mm. Again, in terms of, you know, there is a linkage today which is being made. You know, a linkage between China and India and what's happening in Ukraine. So come on, guys. I mean, China and India happened way before anything happened in Ukraine. So the Chinese don't need a precedent somewhere else in the world on how to, you know, engage us or not engage us, or be difficult with us or not be difficult with us. So I just see this as frankly a not very clever argument, a very self-serving one. This idea that, you know, your grand strategy must be about how you will choose. You don't need to choose. I will do what, as all of us do, I will weigh the situation, you know, like everybody, after all, how do countries eventually make decisions? There will always be two axes at this point. I think it's an understood, accepted fact that you have the West, US led, you have China as the next potential axis. Where does India fit into this? But I'm sorry, that is exactly where I disagree with you. This is the construct you are trying to impose on me, and I don't accept it. I mean, I don't think it's necessary for me to join this axis or not, and if I'm not joining this, I must be with the you other don't one. Need to join I don't me. Accept exactly. it. I mean, I think I'm 1/5 of the world's population. I am, what, today the 5th or 6th largest economy in the world. Good. Forget the history, civilization bit, everybody knows that. But I think I'm entitled to have my own side, I'm entitled to weigh my own interests, make my own choices. And my choices will not be cynical and transactional. फ्रेंड्स, ये लेडी कौन थी? बड़ी ओवर स्मार्ट बन रही थी। लेडी में कुछ जो है घपला है। यूके की लग रही है और जान पूछ के इस टाइप का क्वेश्चन वो लाई, और जिस तरह से वो बोल रही थी ना, उसका इरादा ये नहीं था कि मैं आपसे सिर्फ प्रोपोलाइटली क्वेश्चन पूछूं। जिस तरीके से उसने पूछा, और जैसे जयशंकर जी ने बीच में इंटरप्ट करके कुछ बोलना चाहा तो बोलने नहीं दिया उसने, उससे मुझे जज हो रहा था कि ये लड़की जो है, शी इज नॉट प्रो, शी इज ऑपोजिट साइड में खड़े होके अपना वो जो भी है उसको प्रोजेक्ट। देखिए, मुझे ये फील हुआ है। दुख की बात ये आ रही है कि ये लेडी जो है इंडियन लग रही है, इंडियन ओरिजिन की लग रही है मुझे भी, और इंडियन ओरिजिन होने के बावजूद जिस तरीके से बोल रही हैं वो तरीका ठीक नहीं था। नहीं था, बिल्कुल नहीं था ऐसा मुझे लग रहा है। आप इंडियन ओरिजिन की हो, जिस तरह से बोल रही हैं
वो तो ऐसा लग रहा है इंडियन ओरिजिन की है ही नहीं बंदी, पता नहीं तो ऐसे लग रहा है, बहुत ही अजीब लग रहा है। वो इंडिया को गलत वे से प्रोजेक्ट करने की कोशिश करी। और क्वेश्चन भी क्या था, उनका क्वेश्चन नहीं था, वो कह रहे हैं किसी ने भेजा है, दिया है, मैं उस वो क्वेश्चन पूछ रही हूँ। और क्वेश्चन क्या है कि भाई आप क्या कि दोनों में से किसकी साइड में जाओगे या किसके उस टाइप से। नहीं, अब यही लोग जो है, जो दुख की बात होती है ऐसे लोगों को देख के जो इंडियन ओरिजिन के हैं और इस तरीके के सवाल कर रहे हैं और जिस टोन में बात कर रहे हैं, जिस स्टाइल से बात कर रहे हैं, उससे दुख होता है, दुख होता है, दुख हुआ। और आई होप कि यूके की हूँ वरना और दुख होगा। और जैसे एक्सेंट लग रहा है यूके की लग रही थी मुझे, एक्सेंट अमेरिकन नहीं लगा। हाँ, तो यूके की है, तो यूके तो यूके में जो इंडियंस बैठे हैं उनके वो डिसाइड करें, बट मुझे तो बड़ा लग रहा है कि ये गलत है, मुझे भी बुरा लग रहा है। और जयशंकर जी ने बहुत अच्छे आंसर्स दिए थे और एग्जैक्टली मैं यही कहने वाला था कि क्यों दो साइड चूज करें, अब तीसरी साइड बनाएंगे, तुम चूज करो कहां जाते हो तुम तुम्हारे लिए हम अपनी एक साइड बनाएंगे। देखिए पॉइंट यही होता है कि अगर को बोलता तुम ये चूज करोगे वो चूज करोगे, उन्होंने ये बोला तुम्हें इस ढांचे में तुम मुझे क्यों डाल रहे हो, चूज करेंगे हम क्यों चूज करें। जैसे बोल रहे हैं फिफ्थ लार्जेस्ट, उस समय से सिक्स्थ होगी, अब तो फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी होगी, फिफ्थ लार्जेस्ट हमारी इकोनॉमी है, हम अपना स्टैंड हम रखेंगे, तुम डिसाइड करो तुम्हें क्या करना है। बिल्कुल। और उससे पहले एक बहुत जबरदस्त करा कि अगर यूरोप की प्रॉब्लम, यूरोप में कोई प्रॉब्लम होती है पूरे वर्ल्ड की प्रॉब्लम बन जाती है, वो तुम्हारी प्रॉब्लम है भाई, प्रॉब्लम सॉल्व करो। अगर हमारी प्रॉब्लम है तो हमारी सिर्फ है, मगर यूरोप की प्रॉब्लम तो पूरे वर्ल्ड की प्रॉब्लम है। तो वेरी नाइस। देखिए कोई भी बंदा, मैं ये कहूंगा कि इंडिया में जितने भी वेल एजुकेटेड लोग हैं वो ऐसे ही रिस्पॉन्स करेंगे कि तुम्हारे हर पॉइंट में एक गलती है। बिल्कुल। और जब मैं सुन रहा था मैं भी इमिजिएटली, मेरा सांस फूल रहा था, उनका भी सांस फूल गया था ये सुनते ही। जैसे आपको होता ना कि मैं सांस फूल जाता आपका, कि लाइन ऑफ क्वेश्चनिंग ही पूरी गड़बड़ थी, पूरी लाइन ऑफ क्वेश्चनिंग ही गड़बड़ थी। और बहुत खुशी है मुझे कि बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने रिस्पॉन्ड किया है कि तुम जितना भी पूछ रहे हो वो सब का सब जो है रॉन्ग डायरेक्शन में, इट्स टोटली रॉन्ग, तुम्हारा कॉन्सेप्ट ही रॉन्ग है, सोचने का तरीका ही तुम्हारा गलत है। बिल्कुल। तो बहुत अच्छा रिस्पॉन्ड किया है। और इससे और यही मेरे को सिर्फ यही होप है कि इंडिया के लोग बहुत मेहनत करें, बहुत मेहनत करें, जागो इंडिया, इतनी मेहनत करे कि आप मतलब किसी के पास हिम्मत भी ना हो इस तरीके के क्वेश्चन भी पूछने की। अभी तो पूछ लिया, मगर 10 साल बाद इतनी मेहनत करो कि किसी में हिम्मत भी ना हो कि इस टाइप के क्वेश्चन पूछ सके, क्योंकि वो बोलेंगे अरे इतनी बड़ी कंट्री है इससे अब क्या पूछ सकते हैं। राइट। अभी ठीक है, अभी वो चूज करने के बोलेंगे क्या पूछ सकते हैं भैया, ये क्या चूज करेंगे, हमको करना पड़ेगा कि हम इनके साथ, हमको चूज करना पड़ेगा। और यूके क्या है, बेबी छोटा, वो छोटे बच्चे को चूज करना है कि वो कहां जाएगा, और ये पूछ रहे हैं। राइट। अब उनको पहले तो मतलब जो भी पॉइंट है, आप एक समय पे कह सकते थे चलिए इनकी छोटे सा आइलैंड है मगर इकॉनमी इंडिया से ज्यादा, अब ये भी नहीं बोल सकते वो लोग। अब वो ये बोलेंगे एक तो हम छोटे हैं साइज में, ऊपर से इकॉनमी भी इंडिया से छोटी है। राइट। तो अब उनको समझ आ रहा है लाइफ में, और ये तो अभी शुरुआत है बॉस, अभी देखो 10 साल बाद देखो कि और छोटे जैसे होते जाएंगे तब वो क्या करेंगे। मैं तो बता रहा हूं कि कमाल की बात थी कि इन लोगों ने सुपीरियर वेपन्स की वजह से इतनी बड़ी कंट्री को हरा दिया, और ये लर्निंग रहेगी और अभी आ रही है कि डिफेंस सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। तो अच्छा वीडियो था। नहीं, और क्वेश्चन भी कोई है जो पहले शुरू में जब फ्रेज किया था कि आपको सपोर्ट चाहिए होगा क्यों चाहिए इवेंचुअली, तो आप किसका सपोर्ट आपको चाहिए, यूके यूएसए का कि चाइना का, इस टाइप से कुछ क्वेश्चन पूछा था जिसमें वर्ड सपोर्ट था। मैंने कहा क्यों इंडिया को सपोर्ट चाहिए होगा, इंडिया अपनी लड़ाई खुद लड़ेगा जैसे इनकी सपोर्ट से लड़ रहा था ना। ये पूरा हम देखने की कोशिश करेंगे अगर लिंक मिल जाए, मगर उन्होंने कहा था कि भेजेंगे। मजे की बात तो ये, उन्होंने हर पॉइंट बोला कि यूक्रेन से क्या लेना चाइना और इंडिया को, चाइना इंडिया तो एग्जिस्ट करते थे तुम सबसे पहले। बिल्कुल। तो उन्होंने ये भी क्लियर किया था हिस्ट्री बार, उन्होंने बोला हिस्ट्री के बारे में बताने की जरूरत नहीं तुम्हें कि वो दोबारा इंडस्ट्रियल से शुरू करे इंडिया जो है चाइना से भी पुराना है। राइट। सो चाइना से पहले इंडिया था, इंडिया के बाद चाइना आया, और जो भी चीजें हो रही है वो यूक्रेन से पहले की हो रही है। बिल्कुल। तो यूक्रेन का लिंक यहाँ पे क्या आ रहा है, तो वही हो रहा है यूक्रेन से क्या लेना, तो पहले से हमारी हो रही है, हम एग्जिस्ट करते थे तुम लोगों से पहले। वेरी नाइस। बहुत ही अच्छा था, बहुत जवाब फैंटास्टिक था, दिल खुश हो गया। तो चलो फ्रेंड्स, चलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द। टिल देन टेक केयर एंड बाय बाय। तो अगर आप मेरे इस चैनल पे नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब के बटन को हिट करो और बेल आइकन को क्लिक करो
ताकि आपको मेरा जब नया वीडियो मैं लगाऊं आपको उसके बारे में जल्दी से पता चल जाए।